नमस्कार। आज मैं आपके लिए समकालीन कवि आदरणीय प्रोफेसर कुमार कृष्ण जी की एक कविता पढ़ने वाली हूँ, जिसका शीर्षक है पहाड़ और धूप का नया साल। तो मैं पढ़ती हूँ। अपने लिए गर्म कोट खरीदने, नया साल मनाने शहर आया पहाड़। उसे देखकर दौड़ती हुई आई धूप, उसके कंधे पर हाथ रखते हुए बोली, अरे तुम क्यों चले आए यहाँ? तुम्हारे ऊपर तो मुकद्दमा चल रहा है, गिरफ्तार हो सकते हो तुम किसी वक्त भी। पूछा पहाड़ ने, क्या है मेरा कसूर? तुम्हारा सबसे बड़ा कसूर पहाड़ होना है। तुमने सदियों से छुपा रखी हैं अपने अंदर अनगिनत हीरे जवाहरात, सोने चांदी की बोरियां। तुम बहुत सुंदर हो, आग और पानी दोनों रखते हो अपने पेट में। खूबसूरत नदियों के पिता हो, तुम बस तनना जानते हो, झुकना नहीं। मैंने सुना है तुम बिक चुके हो, यह भी सुना है मैंने, जिसने खरीदा है तुम्हें नए साल पर वह डायनामाइट से खत्म कर देगा तुम्हारा वजूद। लौट गया पहाड़ निराश चुपचाप, धूप की अंगुली पकड़कर। पहाड़ भूल गया वह आया था गर्म कोट खरीदने, आया था नया साल मनाने। गर्म कोट लेकर आई धूप पहाड़ के लिए नए साल पर। धरती पर पहुंचकर ढूंढने लगी अपना पहाड़। धूप ढूंढती रही शाम होने तक, भगती रही इधर उधर, सोचती रही शाम होने पर यहीं तो छोड़ गई थी उसे। कहाँ चला गया आज? भटकते भटकते उसे नजर आया एक जगह पहाड़ का काला चश्मा, जिसे पहनकर वह देखता था उसे चुपचाप शाम होने तक। अच्छा लगता था उसका इस तरह निहारना। बस एक बार कहा था पहाड़ ने, तुम स्वर्ग लोक की रानी हो, फिर भी आती हो धरती पर बार बार। भागती रहती हो सुबह से शाम तक, कभी फुर्सत से तो बैठो मेरे पास। पहाड़ कभी नहीं कर पाया प्यार का इजहार। धूप जानती थी पहाड़ होते ही ऐसे हैं, थोड़े संकोची, थोड़े शर्मीले, थोड़े भावुक, थोड़े हठीले। धूप ने पहन लिया पहाड़ का काला चश्मा। उसे पहनते ही धूप रोने लगी, चिल्लाने लगी। घाटी में गूंजने लगी उसके आंसुओं की आवाज। उसका पहाड़ टुकड़ों में कटकर जा रहा था उसके सामने बड़े बड़े ट्रालों की पीठ पर। धूप देखती रही, बस लगातार देखती रही। शाम होते ही उसने छुपा लिया अपने बस्ते में गर्म कोट।
छुपा लिया पहाड़ का काला चश्मा, छुपा लिए धरती पर गिरे पहाड़ के आंसू। एक छोटा सा दुख भरा बादल आया, धूप का हाथ थामते हुए कहने लगा, मत रो धूप। मैं पूरी रात सुनता रहा पहाड़ की चीख पुकार, पर कुछ नहीं कर सका। अभी तुम घर जाओ, कल हम दोनों बैठकर सोचेंगे इसके बारे में। धूप ने फड़फड़ाए अपने आग के पंख, लौट गई वह अपनी दुनिया में। धूप पूरी तरह सो नहीं सकी, उसके सपनों में आता रहा बार बार काले चश्मे वाला पहाड़। बार बार आते रहे धरती के लोग, वे भूख से नहीं मर रहे थे पानी पानी मांगते हुए। धन्यवाद।